अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग सब? आई होप कि खैरियत से होंगे, ठीक-ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से हैं, ठीक-ठाक हैं। अल्लाह ताला आप लोगों को अपनी फैमिली के साथ हँसता मुस्कुराता रखे। इस प्यारी सी दुआ के साथ आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। और जैसे कि आप देख रहे हैं, मैं गई थी नर्सरी और यहाँ से मुझे लेने थे कुछ प्लांट्स और बड़े ही प्यारे-प्यारे ये बैंगन का पौधा था जो आपको भी मैं दिखा रही थी, ये मोतिये का, और इतने अच्छे-अच्छे फ्लावर्स थे, इतने अच्छे-अच्छे प्लांट कि मैं आपको क्या बताऊँ। मेरा दिल चाह रहा था मैं ये भी ले लूँ, मैं ये भी ले लूँ। और यहाँ जाके ना ऐसा लगता है कि बस अल्लाह की मतलब क्या अल्लाह की शान, क्या मैं मतलब कहते हैं ना हम्द और सना बयान करने का दिल चाहता है कि या रब्बुल आलमीन क्या-क्या हर पौधा मतलब हर प्लांट, हर लीफ ये दूसरे लीफ से बिल्कुल मुख्तलिफ साइज़ेज़ में, कलर्स में और बनावट में इतनी अल्लाह की शान दिखती है कि कितनी प्यारे-प्यारे कलर्स देखें आप पौधों में, कितने प्यारे कलर भरे हुए हैं, इतने प्यारे-प्यारे कि बस मैं आपको क्या बताऊँ ना। और मुझे तो इतना शौक है कि मैं शादी से पहले भी मैंने प्लांट्स रखे हुए थे और काफ़ी दिन से है ना मैंने शादी के बाद भी रखे लेकिन वो चलते नहीं हैं। मैं इंडोर प्लांट्स लेने के लिए गई थी और यहाँ पर ये सारे प्लांट्स बड़े ही प्यारे-प्यारे आउटडोर के भी थे, इंडोर। तो मैं अभी चाह रही थी कि सिर्फ़ इंडोर के लूँ क्योंकि ना फिर छत पे कम ही जाना होता है, फिर उनकी केयर नहीं होगी तो वो फिर वो ख़राब ना हो जाए। तो मैं यहाँ इंडोर प्लांट्स और ना मनी प्लांट्स की यहाँ पे मैं बात कर रही थी, उनके पास थे नहीं लेकिन मैं देख रही थी सारे में और बहुत ही प्यारे-प्यारे थे। ये देख रहे हैं आप, कितना प्यारा है ये, कितनी खूबसूरती है अलग पर्पल कलर का। और जी साइज़ेज़ देखें आप पत्तों के, कोई लंबे शेप में है और बनावट देखिए, कितने प्यारे लग रहे हैं। और मुझे तो इतना शौक है ना इसका, इतना शौक है मैं आपको क्या बताऊँ। सिर्फ़ रखने की जगह की वजह से या चल नहीं पाते तो उसकी वजह से मैं थोड़ी-सी ना कहते हैं ना मजबूर हो जाते। लेकिन मुझे बड़ा शौक है। ये देखिए, ये पत्ते कितने बिल्कुल लीफ बिल्कुल अलग हैं, हर कलर्स। और मोती कितने प्यारे-प्यारे रोज़ के और बहुत ही अच्छे लग रहे थे। तो हस्बैंड को भी और मुझे भी दोनों को ही शौक है लेकिन मेरा शौक थोड़ा ज़्यादा है तो फिर मुझे होता है कि मुझे लेना है, मैं ज़िद करके गई थी कि मुझे लाना है लाज़मी। लेकिन फिर वही ना 1-2 की फिर बात नहीं होती, फिर होता है कि ये भी ले लें, ये भी ले लें, तो काफ़ी सारे वो फिर प्लांट्स हो गए और फिर इतने महँगे हो गए। उफ़! जी, जो भी पूछ रहे हैं वो 1000 से ऊपर के वो बता रहे थे। और फिर मैंने काफ़ी सारे बताए उनको, वो कहने लगे कि जी मँगवा के भी देंगे जो मुझे चाहिए थे। और जी उनके पास ना मनी प्लांट भी जो है बड़ा था, छोटे साइज़ में नहीं थे। तो ये सारी चीज़ें मैं देख रही थी और इनको छू के इतना प्यारे-प्यारे ये देखें ना जो है ना प्यारा इनका ना हसीन इनके पत्ते लग रहे थे ना, ये देखिए जी, लीफ देखें, मुख्तलिफ हर मतलब एक दूसरे से मुख्तलिफ था। और यहाँ पे बस यही बात हो रही थी, हस्बैंड से बार्गेनिंग कर रहे थे क्योंकि जी वो पंजाबी थे, हस्बैंड को बहुत अच्छी पंजाबी आती है, पंजाब में रहे तो वो फिर उनसे पंजाबी में बातें कर रहे थे। यहाँ जी ये देखिए, कितने प्यारा कलर है इसका लग रहा है वीडियो में भी और रियल में भी देखने में। ये देखिए, हमें ये आर्टिफिशियल हम लाते हैं ना बिल्कुल इसी तरह के होते हैं और ये इन्हीं की ही कॉपी बनाई जाती है। लेकिन नेचुरल तो फिर नेचुरल है ना, ये देखिए कितना हसीन लग रहा है। आगे दियोगे तो कितने का पैना था ये 700 रुपये का पैना। ये देखें, ये रोज़ फ्लावर थे और ये सब मैंने बड़ा एन्जॉय किया। और यहाँ मेरी वो हालत थी जैसे एक बच्चे की होती है ना टॉय शॉप से निकलते हुए कि बस मुझे ये भी लेना, ये भी लेना। तो मैं इसी तरह निकल कर आई थी कि वो शौक का तो कोई मोल नहीं होता है ना। तो बस जी फिर मैंने कहा, वो हस्बैंड कह रहे हैं नहीं लेके जाएँगे, तो फिर हम बाइक पे थे और ला नहीं सकते थे। तो अभी इंशाल्लाह मैं जल्द ही लेकर आऊँगी और फिर मैं ज़ाहिर है वो फिर ऑटो में ही आएँगे क्योंकि क्वांटिटी भी और फिर वो बड़े जो है ना मुझे एलोवेरा का भी पौधा चाहिए। तो फिर वो बड़े में लगा के देंगे तो फिर ज़ाहिर-सी बात है वो बाइक पे तो नहीं आ सकती। तो इसीलिए फिर हम रक्शे में रख कर लेकर आएँगे। काफ़ी सारी मैं पसंद करके आई। आपको आई होप कि आपको पसंद आई होगी। जिनको पसंद आई हो ज़रूर लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। मुझे दुआ में याद रखिएगा। और जी ये तो शौक सबका ही होता है और वीडियो देखने में भी मज़ा आता है। मैं कहा चलें आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।